गाइस, प्रधानमंत्री आवास योजना की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि सरकार ने 8,62,000 आवास मंजूर कर दिए हैं। इसका बजट भी मंजूर हो चुका है। अगर आपने अभी तक प्रधानमंत्री आवास योजना में आवेदन नहीं किया है तो आप लोग जल्दी से जल्दी आवेदन कर दें, क्योंकि बजट अनाउंस हो चुका है। इस बजट में आपको भी आवास मिल सकता है, चाहे आप लोग गाँव में रहते हो, चाहे आप लोग शहर में रहते हो। अगर आपका नाम लिस्ट में आ जाता है तो आपको भी आवास मिल जाएगा। सारी प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहेगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को हम यहाँ पर प्रूफ दिखा रहे हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये ट्वीट किया गया है कि 8.62 लाख प्रधानमंत्री आवास के लिए 10,000 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर लिखा हुआ है, मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर पीएम आवास योजना ग्रामीण विकास मंत्री को जताया आभार। यहाँ पर लिखा हुआ है, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में यूपी के 8 लाख आवास निर्माण के लिए 10,000 करोड़ रुपए की मंजूरी कर दी है। पीएम आवास योजना के तहत अब यूपी में 26 लाख आवास स्वीकृत किए गए हैं। गौरतलब है कि आवास प्लस योजना के तहत पंजीकृत परिवारों को आवास उपलब्ध कराने के लिए यूपी को करीब 13 लाख आवास की आवश्यकता है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पीएम नरेंद्र मोदी व केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह को पत्र लिखकर 13 लाख आवास स्वीकृत कराने का आग्रह किया है। इसके बाद चालू वित्तीय वर्ष में पहली बार यूपी को 8,62,767 आवास स्वीकृत किए गए हैं। इसके बावजूद आवास प्लस में पंजीकृत सभी परिवारों को आवास उपलब्ध कराने के लिए प्रदेश को करीब 4.25 लाख आवास की आवश्यकता है। ग्राम्य विकास आयुक्त जीएस प्रियदर्शी ने बताया कि अभी तक योजना में 25,87,000 ग्रामीण परिवारों को आवास उपलब्ध कराए गए हैं। उधर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट कर पीएम आवास योजना का आभार जताया। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश के अनुरोध को स्वीकृत कर सभी के लिए अपना घर सुनिश्चित कराने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी और ग्रामीण विकास मंत्री का हृदय से आभार। गाइस, जो अपडेट निकल कर आई है, बहुत ही खुशखबरी वाली अपडेट है आप लोगों के लिए। अपडेट के अनुसार मैं आपको बता दूं कि मार्च में 2024 तक सभी को आवास मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए, ताकि ऐसी वीडियोस आप लोगों को मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।